क्या बात, ये बात है। अरे सर क्या बात है। सो हे गाइस, कैसे हो आप सभी? आई होप कि आप बहुत अच्छे होंगे। सो गाइस, आज की इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं कि अगर आपका बजट 45,000 है, मतलब 40,000 से लेके 45,000 है, और आपको एक फुल पीसी चाहिए, मतलब आपको मॉनिटर एंड कीबोर्ड सारा कुछ इन्वॉल्व होना चाहिए, एक फुल गेमिंग पीसी चाहिए, तो कैसे आप अपने लिए एक परफेक्ट फुल गेमिंग पीसी बिल्ड कर सकते हो। देखो यार, इस बजट में मैंने काफी सारे वीडियो बना रखे हैं, लेकिन फिर भी आप लोगों का डाउट रहता है कि भाई अगर हमें फुल पीसी बिल्ड करना है, क्योंकि एक भाई का कमेंट बहुत दिनों से आ रहा था कि भाई मुझे फुल पीसी बिल्ड करना है, मतलब मॉनिटर के साथ, एंड मेरा जो बजट है दैट इज अराउंड 45,000। तो मेरे भाई इस वीडियो को आप फुल वॉच करो, आपको बिल्कुल समझ में आ जाएगा कि कौन कौन से कंपोनेंट आपने लगाने हैं। एंड गाइस, मेरा वॉइस थोड़ा सा खराब आ रहा होगा बिकॉज मेरा तबीयत ठीक नहीं है, सो सॉरी यार इसके लिए। देखो यार, जैसे ही हम लोग का जो बजट होता है 40,000 या फिर 35,000 के आसपास जाता है, तो मैंने बहुत सारे लोगों का देखा है कि वो एक एपीयू बिल्ड प्रेफर करते हैं। तो यार ये चीज आपको बिल्कुल भी नहीं करना है, क्योंकि यार इस बजट में अभी के टाइम पे आप लोग ग्राफिक कार्ड के साथ पीसी बिल्ड कर सकते हो, वो भी बहुत अच्छे ग्राफिक कार्ड के साथ। सो सबसे फर्स्ट कंपोनेंट दैट इज प्रोसेसर। अब देखो यार, यहाँ पे मैं दो प्रोसेसर आपको बताऊंगा, दोनों में से आपको एक को चूज करना है। अब देखो यार, अगर आपको गेमिंग स्ट्रीमिंग मतलब एक ऑलराउंडर प्रोसेसर चाहिए, आपको सारी चीजें करनी है, तो इसके लिए आप इंटेल कोर i5 10400F को ले सकते हो। एंड इसमें आपको 6 कोर एंड 12 थ्रेड्स मिल जाएंगे एंड 12 MB का इंटेल स्मार्ट कैश दिया गया है। यहाँ पे जो मैक्सिमम क्लॉक स्पीड है दैट इज 4.30 गीगाहर्ट्ज एंड 14 नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर ये जो प्रोसेसर है ये बना है। लगभग सेम प्राइस रेंज में आपको Ryzen 5 3600 भी मिल जाता है, लेकिन वो इससे थोड़ा सा महंगा है इस टाइम पे, क्योंकि इस प्रोसेसर का जो प्राइस है दैट इज अराउंड 8,800 रुपीज। एंड यार एक 6 कोर एंड 12 थ्रेड का प्रोसेसर मिल रहा है, वो भी 8,000 रुपए में, तो इससे अच्छा और क्या ही हो सकता है। और आप लोग बिल्कुल ऐसा मत सोचना कि ये 10 जनरेशन का प्रोसेसर है तो मतलब अच्छा नहीं होगा, ऐसी कोई बात नहीं है, बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है। मतलब जिस प्राइस रेंज में मिल रहा है डेफिनेटली आपने इसे कंसीडर करना चाहिए। नेक्स्ट प्रोसेसर दैट इज इंटेल कोर i3 12100F। अब इसमें आपको 4 कोर एंड 8 थ्रेड्स मिल जाते हैं, इसमें भी 12 MB का आपको इंटेल स्मार्ट कैशे मिल जाएगा एंड इसका जो मैक्सिमम सीपीयू क्लॉक स्पीड है दैट इज अगेन 4.30 गीगाहर्ट्ज। अब देखो यार, इसमें 4 कोर एंड 8 थ्रेड्स मिलते हैं, तो देखो हर हमेशा अगर देखा जाए तो यहाँ पे सिंगल कोर परफॉर्मेंस इंटेल का काफी अच्छा रहता है, तो सिंगल कोर परफॉर्मेंस तो दोनों में बहुत अच्छा है, लेकिन कोर्स एंड थ्रेड्स कम होने की वजह से ये 10400F जैसा नहीं है। हाँ, गेमिंग में तो अच्छा परफॉर्म करेगा, क्योंकि गेमिंग में आपको ज्यादा कोर्स की जरूरत नहीं होती है, लेकिन जब आप लोग यहाँ पे स्ट्रीमिंग करना चाहते हो या फिर वीडियो एडिटिंग जैसा वर्क करना चाहते हो जिसे हम लोग मल्टीटास्क कहते हैं, तो उसमें जो है 10400F इससे थोड़ा सा आगे निकल जाएगा। देखो गेमिंग में भी कोई खास यहाँ पे डिफरेंसेस नहीं देखने को मिलते हैं। इंटेल कोर i5 12100F और 10400F में अगर कंपैरिजन किया जाए, मतलब सस्ते जीपीयूज अगर आप लोग लगाते हो लाइक GTX 1650, तो उसमें 12100F 10400F से ज्यादा अच्छा परफॉर्म करेगा। लेकिन वही महंगा यहाँ पे जीपी लगाते हो दैट इज RTX 3080 या फिर 3070 जैसा जीपीयू अगर आप लोग लगाते हो, ग्राफिक कार्ड लगाते हो, वहाँ पे जो है 10400F 12100F से बेटर परफॉर्म करता है, बिकॉज कोर एंड थ्रेड्स ज्यादा है। तो आपको ये डिसाइड करना है कि आपने कैसा चाहिए, क्योंकि देखो यार 12100F है, इसमें आपको DDR4 एंड DDR5 दोनों मेमोरी मॉड्यूल का सपोर्ट मिल जाता है। तो इन फ्यूचर अगर आप लोग DDR5 प्लेटफॉर्म चलाना चाहते हो तो आपको अलग से प्रोसेसर परचेज करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। लेकिन यहाँ पे जो है i5 10400F है, ये सिर्फ DDR4 मेमोरी को सपोर्ट करता है, वो भी 293300 मेगाहर्ट्ज वाला। तो यहाँ पे ज्यादा फ्रिक्वेंसी का रैम भी ये सपोर्ट नहीं करता है। इन सारे चीजों को आप लोग ध्यान में रखना, तभी जाके परचेज करना। एंड इंटेल कोर i3 12100F का जो प्राइस है दैट इज अराउंड 8,800 रुपीज। यहाँ पे आप लोग देख सकते हो कि प्राइसिंग में भी कोई खास डिफरेंस नहीं है, मतलब सेम टू सेम एग्जैक्ट प्राइस रेंज में ये दोनों प्रोसेसर बिक रहे हैं। नेक्स्ट कंपोनेंट दैट इज मदरबोर्ड। अब देखो यार, यहाँ पे अगर आप लोग इंटेल i5 10400F को यूज कर रहे हो, तो यहाँ पे आप लोग गीगाबाइट का H410M S2 V2 मदरबोर्ड को यूज कर सकते हो। इसमें आपको डबल रैम स्लॉट मिल जाएगा, 293300 मेगाहर्ट्ज का मेमोरी सपोर्ट करता है एंड यहाँ पे आपको एक M.2 कनेक्टर मिल जाएंगे एंड सभी नेसेसरी पोर्ट्स इसमें भी आपको दिए गए हैं। इसका जो प्राइस है दैट इज अराउंड 5,500 रुपीज। अब देखो यार, यहाँ पे सजेस्टेड तो नहीं रहता है कि यहाँ पे अगर आप लोग i5 यूज कर रहे हो तो S सीरीज का मदरबोर्ड लगाओ, क्योंकि यहाँ पे एक मैं परफॉर्मेंस बिल्ड बना रहा हूँ, दैट्स व्हाई मैंने इस यहाँ पे मदरबोर्ड का यूज करा है। अगर आप लोग यहाँ पे B460 जैसे मदरबोर्ड का यूज कर सकते हो, आपके बजट में है, तो डेफिनेटली आपको उसको कंसीडर करना चाहिए। लेकिन अभी आपका बजट नहीं है तो ये भी बहुत अच्छा है, ऐसी बात नहीं है कि ये बिल्कुल इसको चला नहीं पाएगा, बिल्कुल ही चला पाएगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं देने वाला है। नेक्स्ट, अगर आप लोग 12100F यूज कर रहे हो तो
तो यहाँ पे आप लोग गीगाबाइट का ही H610M मदरबोर्ड को यूज कर सकते हो। अगेन इसमें भी आपको डबल रैम स्लॉट मिल जाएंगे, लेकिन यहाँ पे जो मेमोरी सपोर्ट करता है दैट इज 3200 मेगाहर्ट्ज। एंड यहाँ पे आप लोग 64 GB तक मैक्सिमम रैम लगा सकते हो। एंड यहाँ पे भी आपको M.2 कनेक्टर मिल जाएगा। एंड इसमें RGB हेडर भी दिया गया है एंड सभी नेसेसरी पोर्ट्स भी दिए गए हैं। एंड इसका जो प्राइस है दैट इज अराउंड 7000 एंड कभी कभी ये 7500 रुपीज में भी मिलता है। तो जहाँ पे भी आपको सस्ता मिले, मैंने सारे कंपोनेंट्स के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखे हैं, वहाँ पे जाके आप लोग चेकआउट कर लेना। नाउ नेक्स्ट कंपोनेंट दैट इज रैम। अब देखो यार, एक पीसी बिल्ड करने के लिए रैम काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो देखो यार, यहाँ पे रैम तो अपने हिसाब से आप लगा सकते हो, लेकिन यहाँ पे काफी अच्छा डील मिल जाता है टीम ग्रुप के तरफ से, जो कि 8GB DDR4 3200 मेगाहर्ट्ज का रैम है, जिसे आप लोग 1990 रुपीज में ग्रैब कर सकते हो। तो यहाँ पे आप लोग कोशिश करना कि डबल रैम लगाओ, मतलब एटलीस्ट 16GB रैम तो आज के समय में होना ही चाहिए, चाहे आप गेमिंग कर रहे हो या फिर स्ट्रीमिंग कर रहे हो, मतलब आप कोई भी वर्कलोड कर रहे हो। 16GB रैम तो आपको लगाना ही चाहिए। 2 रैम अगर आप लोग खरीदते हो तो यहाँ पे 4000 रुपीज में आपको आराम से मिल जाएगा। नेक्स्ट कंपोनेंट दैट इज स्टोरेज। अब देखो यार, स्टोरेज में मैंने यहाँ पे थोड़ा सा कॉस्ट कटिंग किया है, क्योंकि यार बाकी सारे कंपोनेंट्स भी थोड़े से अच्छे लगाने थे, क्योंकि ये जो ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं जैसे कि आपका जो है रैम हो गया, SSD हो गया, इसे आप लोग बाद में अपग्रेड कर सकते हो। लेकिन देखो, इसके जगह पर अगर आप लोग इस पैसे को अपने ग्राफिक कार्ड पर खर्च करो या फिर अपने मॉनिटर जैसे चीजों पर खर्च करो, क्योंकि वो मतलब महंगे कंपोनेंट होते हैं, उनको एक बार परचेज किया जाता है। ये 2-3 हजार के आसपास मिल जाते हैं, जैसे SSD वगैरह हो गया, रैम वगैरह हो गया, तो इन्हें आप लोग बाद में भी लगा सकते हो। दैट्स व्हाई यहाँ पे मैंने WD ग्रीन के तरफ से 240GB का 2.5 इंच SSD को रखा है, जो कि एक SATA SSD है। तो यहाँ पे इसका जो प्राइस है दैट इज अराउंड 1270 रुपीज। तो ये डील में चल रहा है, मैंने लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका डाल रखा है, वहाँ पे जाके इसे आप लोग ग्रैब कर लेना। अब क्योंकि यार ये M.2 SSD तो नहीं है, मतलब उतना तो फास्ट नहीं है, बट फिर भी काफी अच्छा है। आपका विंडोज वगैरह काफी अच्छा से बूटअप वगैरह होगा, आपको कोई भी दिक्कत नहीं देगा। बाद में अगर आपके पास फिर पैसे हो जाते हैं तो यहाँ पे एक M.2 कनेक्टर में आप लोग SSD लगा लेना। इन बिग फाइल को स्टोर करने के लिए यहाँ पे आप लोग एक हार्ड ड्राइव भी लगा लेना। नेक्स्ट कंपोनेंट दैट इज ग्राफिक कार्ड। अब देखो यार, गेमिंग करने के लिए जो सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट होता है वो बताने की जरूरत नहीं है कि ग्राफिक कार्ड होता है। तो यहाँ पे देखो 2 सिचुएशन है, मतलब वही है कि आप किस तरीके से ग्राफिक कार्ड को परचेज कर सकते हो। सबसे पहला, अगर आपको पुराने ग्राफिक कार्ड नहीं लेने हैं, नए ग्राफिक कार्ड चाहिए, तो देखो यार, इस बजट में अगर आप लोग यहाँ पे मॉनिटर के साथ पीसी बिल्ड कर रहे हो ना, तो एक ही ग्राफिक कार्ड आपको इस मार्केट में अभी दिखेगा, दैट इज NVIDIA GTX 1650। और मैं भी यही सजेस्ट करूंगा, क्योंकि इसके अलावा आपको कोई भी ग्राफिक कार्ड इतना अच्छा तो नहीं मिलता है, जो कि मतलब इतना अच्छा भी ये नहीं है इस टाइम पे। बट क्योंकि इस प्राइस रेंज में ऐसा कोई ग्राफिक कार्ड नहीं आया है ऑलराउंडर, क्योंकि देखो RX 6400 भी एक AMD की तरफ से ग्राफिक कार्ड आता है, बट वहाँ पे क्या है कि यार वहाँ पे देखो एडिटिंग वगैरह आप नहीं कर सकते हो, एंड सिर्फ गेमिंग करने के लिए तो यार कोई ग्राफिक कार्ड खरीदता नहीं है। तो यहाँ पे देखो GTX 1650 एक काफी अच्छा ऑप्शन हो जाता है। एंड ये कलरफुल की तरफ से मिल जाएगा, जो कि काफी सस्ता भी होता है। ऐसा नहीं है कि कलरफुल बिल्कुल बेकार ब्रांड है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सस्ते प्रोडक्ट ले रहे हो यार, तो इसमें आपको ब्रांडिंग वगैरह नहीं देखना चाहिए। तो इसका जो प्राइस रहेगा दैट इज अराउंड 13,570 रुपीज। एंड यहाँ पे एक और ग्राफिक कार्ड इंटेल की तरफ से आता है, दैट इज ASRock Intel Arc A380। अब देखो ये 6GB VRAM के साथ आने वाला एक काफी अच्छा ग्राफिक कार्ड हो जाता है। देखो यहाँ पे एडिटिंग जैसा काम इसमें काफी अच्छा होता है, क्योंकि इसमें जो इनकोडर वगैरह दिया गया है दैट इज वेरी गुड। एंड दूसरा जो ऑप्शन आता है वो रहता है यूज मार्केट का, मतलब ओल्ड ग्राफिक कार्ड। अब देखो यार, यहाँ पे अगर आप लोग पुराने ग्राफिक कार्ड खरीद सकते हो तो आपने जरूर कंसीडर करना चाहिए, क्योंकि इस प्राइस रेंज में आपको GTX 1660 सुपर एंड GTX 1650 सुपर, इवन RTX 2060 जैसे ग्राफिक कार्ड भी आपको मिल जाते हैं, जो कि लगभग अगर आप लोग GTX 1650 सुपर खरीदने जाते हो तो 8000 से लेके आपको 12000 के बीच में मिल जाता है। एंड यहाँ पे थोड़ा सा प्राइस आप बढ़ाते हो, लाइक 14000 के आसपास जाते हो तो RTX 2060 भी आपको मिल जाएगा। लेकिन वही चीज है कि हर कोई यहाँ पे पुराना ग्राफिक कार्ड परचेज नहीं कर सकता है। अगर देखो यार, आप पुराने ग्राफिक कार्ड परचेज नहीं कर सकते हो तो GTX 1650 के साथ जाओ, कलरफुल का ले लो, मतलब अच्छा ब्रांड है, ऐसा कोई दिक्कत नहीं है, परफॉर्मेंस में कोई भी आपको कमी नहीं मिलेगा। लेकिन अगर आप पुराने ग्राफिक कार्ड खरीद सकते हो तो आपने जरूर कंसीडर करना चाहिए, क्योंकि उस सिचुएशन में आपका जो परफॉर्मेंस होगा वो डबल हो जाएगा, मतलब काफी अच्छा हो जाता है। तो आपने जरूर लेना चाहिए अगर आप लोग ओल्ड ग्राफिक कार्ड परचेज कर सकते हो। देन नेक्स्ट कंपोनेंट दैट इज पावर सप्लाई। इस पीसी बिल्ड में मैंने जितने भी कंपोनेंट्स आपको सजेस्ट किए हैं उसके लिए 450 वाट बहुत ही इनफ रहने वाला है। तो यहाँ पे गीगाबाइट की तरफ से P450B80+ ब्रोंज सर्टिफिकेशन वाला पावर सप्लाई ले सकते हो। अब देखो काफी सारे लोगों का डाउट रहता है यार, गीगाबाइट का जो पावर सप्लाई होता है वो बर्न हो जाता है। तो यार अभी के समय में तो सब कुछ ठीक हो चुका है। वो पहली बार गीगाबाइट यहाँ पे पावर सप्लाई के मार्केट में आया था, तब ऐसी गलतियां कर रहा था। अभी के टाइम में आपको नहीं सोचना है यार, मतलब इतना कुछ भी गलत नहीं है गीगाबाइट ब्रांड। बहुत सारे लोग यहाँ पे मिथ फैला के बैठे हैं कि गीगाबाइट ब्रांड बहुत अच्छा नहीं है, बट ऐसा नहीं है, क्योंकि इनके बहुत सारे प्रोडक्ट मैं भी यूज करता हूँ और वो काफी अच्छे हैं। ये जो यहाँ पे पावर सप्लाई है ये आपको 2200 रुपीज में मिल जाएगा। लेकिन आपको लगता है कि मुझे गीगाबाइट पसंद नहीं है, तो यहाँ पे EVGA का भी आपको पावर सप्लाई इसी प्राइस में मिल जाता है 450 वाट का, उसे अभी आप कंसीडर कर सकते हो। इसके अलावा दीपकुल का भी आपको
पावर सप्लाई मिल जाता है। मैंने सारे यहाँ पे पावर सप्लाई के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, वहाँ पे जाके आप लोग चेकआउट कर लेना। लास्ट कंपोनेंट दैट इज केस। अब देखो यार कैबिनेट में यहाँ पे आप लोग काफी अच्छा मतलब डिसेंट सा कैबिनेट अभी यूज कर सकते हो, बिकॉज हम लोग परफॉर्मेंस पीसी बिल्ड कर रहे हैं, तो यहाँ पे हम लोग कोई हाई फाई यहाँ पे केस के साथ नहीं जा सकते हैं। तो यहाँ पे जो कैबिनेट है दैट इज एंटी स्पोर्ट की तरफ से आइस 130 AZ, जो कि मीडियम टावर गेमिंग कैबिनेट है, काफी अच्छा है। फ्रंट में आपको एक RGB स्ट्रिप मिल जाएगा एंड बैक के साइड में आपको एक प्री इंस्टॉल फैन मिल जाएगा, बट वो RGB नहीं है, डिफॉल्ट है। तो यहाँ पे इसका जो प्राइस है दैट इज अराउंड 2500 रुपीज एंड देखने में भी काफी अच्छा लगता है, काफी क्लीन एंड लाइट लुक आता है, बहुत ही अच्छा कैबिनेट हो जाता है। एंड यार मतलब 2500 में इससे अच्छा कैबिनेट कोई एक्सपेक्ट नहीं कर सकता है। अब जब बजट की बात आती है तो यहाँ पे एंटी स्पोर्ट्स बाजी मार जाता है, क्योंकि बजट में ये काफी अच्छा कैबिनेट, तो आपका पीसी बिल्ड तो इन्हीं सारे कंपोनेंट से हो जाता है। लेकिन अब बात आती है पेरिफेरल्स की, यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट होता है मॉनिटर एंड यहाँ पे माउस एंड कीबोर्ड। कीबोर्ड और माउस को मैंने यहाँ पे ऐड नहीं किया है, यहाँ पे मैंने सिर्फ मॉनिटर को ऐड किया है, क्योंकि भाई ने बोला था कि मॉनिटर के साथ फुल पीसी बिल्ड मेरे को चाहिए। सबसे फर्स्ट मॉनिटर दैट इज Acer V22 अब ये 21 इंच का फुल HD IPS मॉनिटर है। इसका जो पैनल है दैट इज 75 हर्ट्ज एंड एक IPS पैनल है। 250 निट्स का आपको ब्राइटनेस मिल जाएगा एंड मतलब AE केयर वगैरह, एनर्जी सीट सर्टिफिकेशन वगैरह सारा कुछ इसमें दिया गया है एंड इसमें आपको स्टीरियो स्पीकर्स भी मिल जाता है। इसका जो प्राइस है दैट इज अराउंड 8000, लेकिन ये डील का प्राइस है, बिकॉज इसका जो रेगुलर प्राइस रहता है दैट इज 10,000 रुपीज एंड मेरे हिसाब से ये काफी अच्छा है। ये आपको एसर के वेबसाइट में ही मिलेगा, तो मैंने इसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, वहाँ पे जाके चेकआउट कर लेना। सेम प्राइस रेंज में आपको LG का भी मॉनिटर मिलता है दैट इज 22 इंच फुल HD IPS 75 हर्ट्ज। लेकिन देखो यार हर हमेशा मैं यही प्रेफर करता हूँ कि मॉनिटर वगैरह में ना LG काफी अच्छा होता है, तो ये जो LG का मॉनिटर है काफी अच्छा है, आप इसे भी खरीद सकते हो। आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आपने कौन सा लेना चाहिए। बाकी अगर बात की मेरे सजेशंस की, तो LG का मॉनिटर बहुत अच्छा है। 8000 में आपको काफी अच्छा वैल्यू प्रोवाइड करता है। इसका भी सेम प्राइस रेंज है, मतलब 8000 के आसपास ये मिल जाता है। इसका प्राइस वेरी करता है, कभी कभी 8000 रहता है, कभी कभी 9000 भी इसका प्राइस रहता है। तो जब भी आपको कम प्राइस रेंज में मिलता है आप इसे ग्रैब कर सकते हो। इसके अलावा एक एसर का भी और मॉनिटर आता है जो कि फुल HD 21 इंच का है, मतलब VA पैनल के साथ आता है। 75 हर्ट्ज का इसमें रिफ्रेश रेट भी मिल जाता है। 250 निट्स का ब्राइटनेस दिया गया है, लेकिन ये VA पैनल का मॉनिटर रहने वाला है, साथ ही साथ में 21 इंच का है। ये मॉनिटर आपको 6000 के आसपास मिलता है। मतलब देखो यार इसको लेने का कोई फिर बेनिफिट नहीं बनता है। यहाँ पे देखो अगर आप इसे ले रहे हो तो वो जो पैसे हैं उसको आप लोग किसी अदर चीज में खर्च कर सकते हो, लाइक ग्राफिक कार्ड वगैरह। तभी लेना जब ग्राफिक कार्ड मतलब GTX 1650 सुपर जैसा ग्राफिक कार्ड अब नया खरीद रहे हो। बाकी अभी के लिए तो मुझे लगता है LG का मॉनिटर काफी है आपके लिए, बहुत अच्छा है। मतलब 8000 में काफी अच्छा वैल्यू आपको प्रोवाइड कराता है। एंड इस वाले एसर मॉनिटर का जो प्राइस है दैट इज अराउंड 6000 एंड ये Amazon का प्राइस है, तो आप लोग डेफिनेटली जाके चेकआउट कर लेना। सो गाइस दीज आर ऑल दी बेस्ट कंपोनेंट अगर आप लोग पीसी बिल्ड करना चाहते थे एंड आपका बजट 40,000 से लेके 45,000 है एंड उसमें आपको एक फुल गेमिंग पीसी चाहिए, तो इन्हीं सारे कंपोनेंट्स को आप लोग फॉलो कर सकते हो, परचेज कर सकते हो एंड अपने लिए एक परफेक्ट गेमिंग पीसी बिल्ड कर सकते हो। इस पीसी बिल्ड का जो टोटल कॉस्टिंग है, अगर आप लोग इंटेल i5 10400F प्लस GTX 1650 लगाते हो, यहाँ पे देखो वेरी करता है कि आप लोग यहाँ पे मतलब ओल्ड ग्राफिक कार्ड लगाते हो या फिर कोई सा भी ग्राफिक कार्ड लगाते हो, लेकिन 13,000 के आसपास ये होना चाहिए। तो उसका जो टोटल कॉस्ट होगा विद मॉनिटर दैट इज 45,800 रुपीज। तो मतलब विदाउट मॉनिटर 37 से लेके 38,000 के आसपास पड़ता है, लेकिन आप मॉनिटर भी इंक्लूड कर रहे हो 8,000 का, तो यहाँ पे इसका जो प्राइस होगा दैट इज अराउंड 45,800 रुपीज। यहीं पे आप लोग इंटेल i3 12100F प्लस GTX 1650 लगाते हो, तो आपका जो टोटल प्राइस होगा दैट इज 47,400 रुपीज। अब ये जरूरी नहीं कि आप लोग GTX 1650 ही लगा रहे हो, मैं यहाँ पे इसका मतलब एक रफली आइडिया दे रहा हूँ कि अगर आप लोग 13,000 के आसपास का ग्राफिक कार्ड लगाते हो, अब चाहे वो ओल्ड भी हो सकता है या फिर न्यू भी हो सकता है, तो आपका जो प्राइस होगा वो इसी के आसपास होगा। सो हाँ यार आज की इस वीडियो में इतना ही। ये पीसी बिल्ड आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में आप अपना ओपिनियन शेयर जरूर करना एंड नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहते हो ये चीज भी आप कमेंट बॉक्स में बताना। सो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।